नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल टेक्नीशियन सपोर्ट 0.7 में आप सबों का स्वागत है। देख सकते हो आप, मेरे पास एक आहूजा SSB 60M है, लेकिन ये आहूजा का एम्पलीफायर नहीं है, उसका कॉपी बनाया गया है। पार्टी को आहूजा बोल के दे दिया गया, लेकिन खैर आहूजा और कॉपी में अंतर तो बाहर से दिखने के बाद ही समझ में आ जाता है हम लोगों को, लेकिन कुछ लोग अंतर स्पष्ट नहीं कर पाते, जिसकी वजह से आप देख सकते हो ये इसका अंदर का कंडीशन है। फिर इस कंडीशन को तो मैं बहुत सुधार चुका हूँ, क्योंकि पहले इसमें ये 3055 का ट्रांजिस्टर एक खराब था। आप देख सकते हो मैं नया ट्रांजिस्टर इसमें एक लगाया हूँ 3055 का। आप देख सकते हो ये वाली, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम क्या था कि साउंड फट के आ रहा था और बहुत कम साउंड आ रहा था। कुछ देर चलने के बाद ट्रांजिस्टर तो गर्म होता ही था, ये आपका जो एक ट्रांजिस्टर ठीक था, ये वाला गर्म हो जाता था और अंदर से धुआं भी आ रहा था। तो जो पार्टी का ये एम्प है वो कंप्लेन लेके आया, तो मैं इसको जब देखा ट्रांजिस्टर शॉर्ट था, मैं ट्रांजिस्टर चेंज कर चुका हूँ, लेकिन फिर भी इसका जो है ये प्रीसेट जो लगी हुई है, आप देख सकते हो ये प्रीसेट ख़राब है, क्योंकि 10K का है। सो मैं नया प्रीसेट एक निकाल रखा है, देख सकते हो ये 10K का। तो अब मैं इसको चेंज करूँगा और उसके बाद आपको फाइनली वीडियो दूँगा कि ये कैसा बज रहा है। तो बने रहिए आप हमारे वीडियो में। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने प्रीसेट इसमें लगा रखा है, ये 10K का, और हम इसका ड्राइव वोल्ट भी चेक करेंगे। तो आप देख सकते हो 0.57 वोल्ट आ रहा है। तो इस वोल्ट को अगर ज़्यादा रहे तो प्रॉब्लम है और कम रहे तो भी प्रॉब्लम है। सो इस वोल्ट को मेजर करना ज़रूरी है। मेरा वोल्ट तो प्रॉपर बन रहा है, और इस वोल्ट को नापने का एक ये भी है कि इस वोल्ट को तभी नापा जा सकता है जबकि वॉल्यूम पूरा 0 हो, और इस वोल्ट को आप चेक करो तो ये सही से बताएगा, नहीं तो ये अप डाउन होता रहेगा, इस वोल्ट में वेरिएशन आता रहेगा। सो अब मैं इसको एक बार वॉल्यूम बढ़ा के आपको दिखाता हूँ इसका सवाल। तो आप दोस्तों देख सकते हो साउंड प्रॉपर सही से वर्क कर रहा है, ट्रांजिस्टर भी गर्म नहीं हो रहा है। तो धन्यवाद दोस्तों, इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल टेक्नीशियन सपोर्ट 0.7 को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। कैसे कहूँ जाने वफा